सब्सक्राइब कीजिए अखिल फ्री डिश को और बेल आइकन दबा के लेटेस्ट वीडियो पाइए सबसे पहले। हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? उम्मीद करता हूँ दोस्तों सब अच्छे ही होंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। मैं हूँ अखिल सिद्दीकी और आप देख रहे हैं अखिल फ्री डिश यूट्यूब चैनल। हाँ तो दोस्तों, आज हम आपको एक स्पीकर रिपेयर करके दिखाएंगे जो कि होम थिएटर का है और पूरी तरह डैमेज है दोस्तों। इसे हमने पहले से खोल रखा है दोस्तों आपको दिखाने के वास्ते। ये देखिए दोस्तों, इसे पूरा डैमेज कर दिया है चूहों ने। इसे हम ऐसे रिपेयर करेंगे दोस्तों, ऊपर से पर्दा बदल के, और इसका स्प्लाटर और जो ऑयल है उसे उसी जगह रहने देंगे, उसी में रहने देंगे दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, इस तरीके से हमें निकालना होगा, हमें हमारी कॉइल और स्प्लाटर बचाना है। तो वीडियो पूरी देखिए दोस्तों, हमने बारी बारी से इसे कैसे रिपेयर करते हैं स्पीकर को सब बताया वाला है इसमें। इसे कैसे चिटकाना है और किस चीज़ से चिटकाना है और क्या क्या काम वापस लेना है। ये जो टिकली है हमने वापस काम में ले ली है ऊपर की जो, तो और इसे आराम आराम से निकाल के दोस्तों, इसका जो लीड वायर है वो भी आराम से निकालना है हमें। हम तो निकाल चुके हैं दोस्तों इसमें। अब देखिए, इसके अच्छी तरह से घान साफ करके दोस्तों झटक के उसको ब्लेड की मदद से आराम आराम से निकालना है आपको। ऐसी कंडीशन में स्पीकर आता है तो आपके पास। और दोस्तों बताने वाला हूँ आपको, बड़े बड़े स्पीकर जो 18 इंच के, 12 इंच के, 10 इंच के जो भी स्पीकर है आपको, वो भी मैं बताऊंगा मेरे चैनल के ऊपर, जो कि अखिल फ्री डिश यूट्यूब चैनल है दोस्तों हमारा। और आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्द से जल्द कर लीजिए, ताकि आने वाली वीडियो आप तक जल्द से जल्द पहुंच जाए दोस्तों। इसे आयरन की मदद से पहले तो निकाल ले दोस्तों, जो लीड वायर होते हैं। तो और दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा लाइक करो, ताकि आने वाले हम जो भी स्पीकर है 12 इंच 18 इंच आपको रिपेयर करके दिखाएंगे दोस्तों, और आपको सिखाएंगे दोस्तों कुछ उसमें क्या क्या ट्रिक्स होती है उसमें। ये देखिए दोस्तों, अब हमारा पर्दा लेके इसमें फिक्स कॉइल अच्छी तरह से बाहर से साफ करके दोस्तों इसमें बिठा के चेक कर लेना पहले हमें। और ये ब्लेड के माध्यम से पूरा ऊपर का जो लगे वाला है दोस्तों निकालना है हमें वापस, ताकि हमारा ऊपर से जो पर्दा चिटकाने वाला है वो अच्छी तरह से चिटक जाए। पूरा साफ होने के बाद दोस्तों जो सोल्यूशन होता है वो ऊपर से लगा के आपको हम दिखाएंगे दोस्तों। ये अच्छी तरह झटक के उसको दोस्तों, और अंदर से भी, कॉइल के अंदर से भी घान नहीं होना चाहिए, नहीं तो हमारी कॉइल अंदर ही अटक जाएंगी दोस्तों। वीडियो देखते रहिए दोस्तों, मैंने बारी बारी से सब बताया वाला है इसमें। और दोस्तों इसको सोल्यूशन लगाने के बाद और उसके बाद में एरोलाइट लगाने के बाद दोस्तों 1 से 2 घंटे, 2-3 घंटे इसको सूखने को टाइम देना पड़ेगा आपको दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।
अलग अलग बजा दिया ये पे। Harika Gupta.